बढ़ती सर्दी को देखते हुए सरकार ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है। गुड मॉर्निंग को समय 12:30 बजे तक रहेगा। सुबह ठंडा पानी डाल के या रजाई खींच कर जगाना भी आतंकवादी हमला समझा जाएगा। किसी की रजाई में जबरदस्ती घुस के उसको ठंडे पैर लगाना और गाल पर ठंडे हाथ लगाना भी छेड़छाड़ का मामला समझा जाएगा। घर आए मेहमान को चाय न पूछने पर देशद्रोह को मुकदमा लग जाएगा। समझे? ठंड में इन बातों का कतई ध्यान रखे, नहीं तो आपके ऊपर सख्त कार्रवाई हो सकती है। धन्यवाद।